ये दीपक मैंने जलाया था अपने वारिस के लिए, अखंड ज्योत। मैं इसे बुझाने के लिए तैयार हूँ। लेकिन मेरी बहू की सांसों की डोर को मत टूटने देना। हाथ जल जाएगा माया, हाथ जल जाएगा माया। हाथ हटाइए भाभी साहब। माया, भगवान ने तेरी सुन नहीं पाया। माई, बधाई हो, आपके घर को वारिस मिल गया। सही कहा था गुरु भाई ने, है ना? समय से पहले आया लेकिन बिल्कुल स्वस्थ हुआ है। इतना भरोसा तो था मुझे गुरु माई की भविष्यवाणी पर। मैथिली कैसी है? वो ठीक तो है ना? बताना अरे बताना, कैसी है मेरी बहू? हमने तुझे भगवान का वास्ता, अरे कुछ तो बोल। वो ठीक है। अभी बेहोश है, थोड़ी देर में होश आ जाएगा। मुझे मैथिली से मिलना है। डॉक्टर साहब, मुझे मेरी पत्नी से मिलना है। मेरे 10 साल के एक्सपीरियंस में आज जो हुआ वो चमत्कार है। मुझे उम्मीद ही नहीं थी कि जच्चा बच्चा में से कोई भी बच पाएगा, पर भगवान की लीला, दोनों सही सलामत हैं। आप सब उनसे मिल सकते हैं, उन्हें होश आ गया है। जा पहले तू जा। अरे शर्मा क्या रहा है? जा। मछला ले जा इसे, जा मछला के साथ। चल चलो। तुम दोनों जाओ, मिठाई का बंदोबस्त करो। पूरे गांव में मिठाई बांटूंगी मैं। चल रही। मुझे पता है आज भगवान ने किसकी सुनी है। हमारे गले लग जा हमारी बच्ची। मैंने कहा था ना, कुछ नहीं होगा थारी भाईली ने। कुछ ना हुआ थारी भाईली ने। सही कहा था तूने बापू, बिल्कुल सही। हमें कठपुतली बनाने वाली किस्मत
आज खुद हमारी दोस्ती से हार गई। मैंने कहा था ना बापू कि अगर किसी को दुनिया से जाना होगा तो मैं हूँ, मैथिली नहीं। अरे उसका तो बहुत कर्ज है हमारे ऊपर, बहुत कुछ खोया है उसने जीवन में सिर्फ हमारे लिए, लेकिन अब उसे केवल पाना है, खुशियाँ, सुख। जानता है बापू, मैथिली और उसका बच्चा सही सलामत है, ये जानकर मैं इतनी खुश हूँ कि अगर आज मैंने मौत भी आ जाए ना, मुझे कोई दुख ना होगा। अरे ना ना बेटा ना, ऐसा नहीं कहते। मुझे पता है तारे से बहुत गलतियां हुई। तारे जो ये पश्चाताप के आंसू है ना, ये गंगा जल जैसे होते हैं, इनसे कोई भी पाप धुल जाता है बेटी। और फिर पश्चाताप करने वालों को तो भगवान भी माफ कर देता है। भवरी, अब मुझे पछतावा हो रहा है। सारे पापों की जड़ मैं ही हूँ। हाँ गोपाल के बापू, मैंने इतने पाप किए कि मेरे लिए भगवान ने शायद प्रायश्चित करने के लिए भी जगह न छोड़ी। बाबरी, मैं अपनी सारी गलतियां सुधारना चाहती हूँ, सारे पाप धोना चाहती हूँ, मुझे माफ कर दे। बस अब तो भगवान से एक ही प्रार्थना है, हमारी बच्ची का बच्चा भी सही सलामत हो जाए। आएगा बापू, जरूर आएगा। सारे जी चले गए, लेकिन उनकी इस निशानी को हमारे से कोई नहीं छीन सकता। अगर आज हमारे जीने की कोई वजह है ना, तो वो हमारा बच्चा ही तो है। मैथिली जी, ये बच्चा अब मेरे जीने की वजह बन गया है। आपकी ही नहीं, बल्कि हमारे पूरे परिवार की खुशियों की वजह बन गया है। हम आपके बहुत एहसानमंद हैं अनादि जी, कि उस दिन आपने अपना फैसला बदल दिया। देखा अनादि जी, जब भगवान पर सच्चा विश्वास हो ना, तो वो सब ठीक करते हैं। मुझे विश्वास है आप पर मैथिली जी, लेकिन अगर सच कहूं तो उस दिन तो जान निकल गई थी मेरी। आपने मेरी कभी कोई बात नहीं टाली, लेकिन इस बार आपकी जिद मुझ पर हावी हो गई थी। कभी कभी पत्नी को भी तो जिद करने का हक होता है ना। भगवान का लाख लाख शुक्र है अनादि जी कि हमारा बच्चा भले ही समय से पहले पैदा हुआ, पर बिल्कुल सही सलामत है। अब हम अपने भाईरी के होने वाले बच्चे पर अपना पूरा ध्यान रख सकते हैं। बस भगवान से यही दुआ मांगते हैं कि उसका बच्चा भी बिल्कुल सही सलामत हो।
अरे बधाई हो, लक्ष्मी आई है घर में। कितनी सुंदर है ये, मुस्कुराहट बिल्कुल तेरी तरह है। देख कैसे नाक फुला फुला कर रो रही है, बिल्कुल तेरी तरह। कहते हैं बच्चा पैदा होने के बाद सबसे पहले जिसके पास जाता है उसका उस पर बहुत असर होता है। ए छोरी, हरी बड़ी माँ। बड़ी माई या सासू माँ? देख, आज तो हम इन दोनों की माँ हैं, पर कल को हो सकता है कि मैं लड़के की माँ और तू लड़की की माँ हो सकता है कि इन दोनों की दोस्ती हमसे भी ज्यादा गहरी हो जाए, इतनी गहरी कि लोग इन दोनों का साथी छुड़ाना ना चाहे। अच्छा रहेगा ना? फिर मैं तुझसे तेरी बेटी का हाथ मांग लूंगी और बचपन से मेरे साथ रहेगी ना, तो बड़ी होके मेरे साथ लड़ेगी झगड़ेगी भी नहीं। अरे क्या हुआ पागल? इतनी खुशी के मौके पे तू रो रही? जो सारे सपने जो तूने देखे हैं ना मैथिली, जो तुझे अकेले पूरे करने होंगे। मैं रुक नहीं पाऊंगी, मुझे जाना होगा। क्या? कहाँ जाना होगा तुझे? कैसी बातें कर रही है तू? तूने मुझसे वादा किया था ना कि तू यहाँ रहेगी हमारे घर में, और हम एक दूसरे के बच्चे को एक साथ ही पालेंगे। बच्चे बड़े तो होंगे, लेकिन तू उन्हें अकेले पालेगी। तुझे समझ ले कि सौरभ जी हमारा इंतजार कर रहे हैं, या फिर ये कि शायद भगवान ये नहीं चाहते कि हमारी परछाई इस बच्चे पर पड़े। शायद भगवान जी ये नहीं चाहते कि ये बच्चा बड़े होकर भंवरी बनकर दुख बांटे, बल्कि ये चाहते हैं कि बच्चा बड़ा होकर मैथिली बनकर सुख बांटे। हमारे सारे कर्मों का यही फल है मैथिली। ये तो क्या कह रही है भंवरी? कुछ नहीं होगा तुझे। अनामिका भाभी, मैं आपकी गुनहगार हूँ, मुझे माफ कर दीजिए। आपके साथ जो कुछ भी हुआ उसमें कहीं ना कहीं हमारा दोष है। हमारे इस बच्चे को प्यार दीजिएगा। एक बात कहो, मैंने भगवान को कहा था कि मुझे अपने पास बुला लो। मैंने जिंदगी में अपने सारे वचन तोड़े, लेकिन भगवान को दिया हुआ वचन तो नहीं तोड़ सकती ना। उसे धोखा देना बहुत मुश्किल होता है। काश मैं उसे धोखा दे पाती, काश जी पाती मैं अपने बच्चे को और थारे बच्चे को साथ खिला पाती। लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता। ताई माँ, यो क्या कह रही है हमारी भंवरी? भंवरी को बच्चा होने में जान का खतरा था, मैंने बताया था उससे।
हमने बहुत कोशिश की, लेकिन कुछ तो गड़बड़ था। हम केवल एक को बचा सकते थे, या माँ या फिर बच्चा। भावनी ने अपने बच्चे को बचाने के लिए कहा। हमारे पास और कोई रास्ता नहीं था। अरे भाई, हमारी बच्ची ने सुखी रखा। अरे भाई, हमारी बच्ची ने बचा ले भाई। रो मत बापू, इस बार विदा होकर मैं अपने घर ही जाऊंगी। इस बार हमारे सफर में कोई हादसा ना होगा। अपने जीते जी सिर्फ दुख दिया है सबको, लेकिन आखिरी वक्त में चाहती हूँ कि सब कोई मुस्कुराए। वादा कर मारे से कि मारे जाने के बाद कोई नहीं रोएगा। सब मुस्कुराएंगे। अपने सौर्य जी के पास जा रही हूँ और पंडित जी कहने की तो जरूरत नहीं है कि हमारे बच्चे का ख्याल रखना। मैं जानती हूँ तुम्हारे से भी ज्यादा ख्याल रखेगी इसका, है ना? कुछ नहीं होगा तुझे, सब ठीक हो जाएगा। तुझे विश्वास है ना मुझ पर? देखना, हम दोनों साथ बुढ़े होंगे और हमारे बच्चों की शादी कराएंगे, उनके बच्चों को खिलाएंगे। याद है वो सारे खेल जो हम बचपन में खेला करते थे? तो कितनी बेईमानी करती थी ना। देखना सब मैथिली, मत रोइए। उसकी सहेली चाहती थी कि उसे हंसते हुए मुस्कुराते हुए विदा करें। कोई नहीं रोएगा। पधारो बेटा। जब मैं मर जाऊं ना तो पैर में सोने की सीढ़ी बांधना। मैंने अपने पोते की बहू का चेहरा देख लिया। ये देख, तेरी सबसे अच्छी सहेली। अब तुम दोनों को दोस्ती का नाम आगे बढ़ाना है, इस तरह जैसे जब भी दोस्ती का नाम लिया जाए सबसे पहले जुबान पर तुम दोनों का नाम आए। अभी एक बार इन्हें देखकर मुस्कुरा दे। बिजुरी धूप छाँव सी रची
हंसी हम